अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ऑनलाइन इंडस्ट्री टीवी के साथ मैं हूं दिलबर खोकर। नाज़रीन, आपको आगाह करते चलें, पाकिस्तान के कौमी फ़िज़ाई कंपनी PIA में मज़ीद एयरबेस तैयारों का इजाफा कर दिया गया। तर्जमान PIA के मुताबिक PIA ने टेंडर के ज़रिए 2 तैयारे हासिल किए हैं। लीज़ पर हासिल किया गया AK-320 इस्लामाबाद पहुँच गया है, जबकि दूसरा तैयारा चंद रोज़ में पाकिस्तान पहुँचेगा। तर्जमान का बताना है कि PIA की जानिब से हासिल किए गए दोनों तैयारे 2017 मॉडल के हैं, जो कि PIA के पुराने तैयारों की जगह लेंगे। तर्जमान PIA के मुताबिक आलमी वबा, कोरोना और आलमी हवाबाजी के हालात के बायस पाकिस्तान की फ़िज़ाई कंपनी गुज़िश्ता 2 साल से तैयारे हासिल नहीं कर सकी थी।